ये दोनों सी ईगल किसी दूसरे पक्षी के बच्चे को गोद लेते हैं और उसका नाम ब्लैकी रखते हैं। ब्लैकी छोटा होने के कारण कीड़े मकोड़े खाया करता था, पर सी ईगल उसे समुद्र की मछलियां भी खिलाया करते थे। अब कुछ टाइम बाद ही उन्हें एक बच्चा होता है। अब ब्लैकी को भी उनका साथ मिल चुका था। वो काफी खुश होता है। अब उसके फादर दोनों को साथ साथ उड़ना सिखाते हैं। एक दिन ब्लैकी समुद्र में जाता है मछली पकड़ने के लिए, पर मछली का पेट ज्यादा होने के कारण वो खुद समुद्र में गिर जाता है। पर कुछ टाइम बाद ही वो काफी अच्छी उड़ान भरने लगा। एक दिन सी ईगल उसे अंडे की देखभाल करने के लिए घोंसले में छोड़ देता है। रात होती है तो वो कीड़े मकोड़े खा रहा था, पर तभी वहाँ पे 3 चूहे आते हैं जो अंडों को चुराने लगते हैं। पर जैसे ही ब्लैकी को पता चलता है तो वो उन्हें रोकने जाता है, पर तीनों चूहे उसके ऊपर भारी पड़ रहे हैं। पर जैसे तैसे करके वो उसे रोकता तो है, पर वो लोग उसका एक अंडा लेके चले जाते हैं, जिसकी वजह से झुंड के सारे पक्षी उसके ऊपर काफी खिलाफ होते हैं, पर उसके फादर उसका बचाव करते हैं।